Hi everyone, welcome to Takshila Classes. This is Prateek Singh. We are discussing the previous year questions being asked by UPSC in the Polity section. So this is a continuation of this series, and I'll be discussing today the previous year questions which have been asked by the UPSC on the topic of President and the Vice President in CDS paper. Again, a very crucial, you need to understand. Let's see who was the President of India at the time of proclamation of emergency in the year 1976. 1976 जब इमरजेंसी लगा था उस समय राष्ट्रपति कौन था, दैट वॉज फखरुद्दीन अहमद. सो नॉर्मली वॉट आई नीड टू सजेस्ट यू पीपल, डोंट एवर क्रैम दीज प्रेजिडेंट्स और द लिस्ट ऑफ द प्रेजिडेंट्स, हु वॉज द फर्स्ट वन, हु वॉज द सेकंड वन, हु वॉज द थर्ड वन. जस्ट हैव अ ग्लांस ओवर देयर, बट नॉर्मली दे डोंट आस्क यू मच क्वेश्चन ऑन दिस. दिस वॉज अ वन ऑफ द क्वेश्चन विच हैड बिन आस्ड बाई यूपीएससी, राइट. अब बहुत साल पहले ये क्वेश्चन इस तरह के पूछे जाते थे कि कौन से थे राष्ट्रपति, इस तरह के. नॉर्मली दे आस्क यू कॉन्सेप्ट ओरिएंटेड क्वेश्चन इन स्पेशली द यूपीएससी पेपर. Let's see the another question. Which one of the following statements about the ordinance making power of the governor is correct? Ordinance making power, I hope everybody understand. Ordinance hota gaya adhyadesh hindi mein jisko kehte hain. Agar sansad nahi chal raha to us samay, agar sansad jo hai, the parliament is not in session, and at that time government wants to issue or start a session, right? So that is the thing. If the government wants to start a session, pass a bill at that time, it's very urgent to pass that bill. On that case, ordinance making power is there. Same level state level pe bhi hota hai. State level pe state executive assembly agar session mein nahi hai, to bill pass karna chahti hai sarkar, to ordinance governor bulayega. Lekin yahan par ye question hai ki kya ye discretionary power hoti hai governor ki ya nahi. So please do remember, it's not a discretionary power of the governor. Neither in the case of the parliament, the president is not having a discretionary power. Agar council of ministers kahenge ordinance bulayenge, tabhi ye ordinance bulai jati hai. So it's not a discretionary power. The government himself is not competent to withdraw the ordinance at any time. Ye bilkul theek hai. Governor himself is not competent. So only two option is the correct answer in this question. Right everyone, so this was the question on this governor power, right? So let's see the another question now. Which one of the following statements? When the President of India acts as the President of India, he performs simultaneously functions of the Chairman of Rajya Sabha. Ye bilkul galat hai dost, jab uprashtrapati as a rashtrapati act karega to wo simultaneous functions bilkul nahi kare. Jab uprashtrapati as a rashtrapati act karega, he will be getting the salary and the emoluments as a president, and he will be only doing the functions of the president. Second thing, ये नहीं कि जब अगर राष्ट्रपति की डेथ होती है तो बाकी तीन के साल ये वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट की गद्दी संभालेगा. मैक्सिमम ही कैन होल्ड द ऑफिसेस 6 months. सो ये चीज़ भी याद रखें, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है. द प्रेसिडेंट कैन प्रमल्गेट ऑर्डिनेंस एट एनी टाइम एक्सेप्ट व्हेन द बोथ हाउसेज आर इन सेशन. तो बिल्कुल ठीक है, ये सिर्फ उस समय बुलाता है जब सेशन नहीं होते, यही चीज़ इस स्टेटमेंट का मतलब है. सो ओनली टू शुड हैव बीन द आंसर इन दिस क्वेश्चन. अब देखेंगे द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज इलेक्टेड बाय द इलेक्टोरल कॉलेज. मतलब इलेक्टोरल कॉलेज मतलब कौन कौन वोट डालने का अधिकार रखता है राष्ट्रपति के चुनाव में. सो द नंबर वन ऑप्शन इज बोथ द हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट. दैट इज वेरी ट्रू, बोथ द हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट विल बी पार्टिसिपेटिंग, मेंबर्स ऑफ बोथ द हाउसेज. बट याद रखिएगा यहाँ पे स्पेशली लिखा भी है इलेक्टेड मेंबर्स, और यहाँ पे क्वेश्चन है कि नॉमिनेटेड मेंबर्स राष्ट्रपति के चुनाव में नहीं पार्टिसिपेट करते, जो कि 12 राज्यसभा में होते हैं और 2 लोकसभा में होते हैं एंग्लो इंडियंस, वो यहाँ पे चुनाव में नहीं वोट करेंगे. सो इसीलिए इन्होंने स्पेशली वर्ड इलेक्टेड लिखा हुआ. इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली, बिल्कुल ये भी है, लेकिन इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल नॉट एट ऑल. लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑफ एनसीटी एंड दिल्ली और पुडुचेरी 2 यूटीज हैं जिनके सीट्स हैं संसद में, तो वो भी पार्टिसिपेट करेंगे. सो 1, 2, and 4 शुड हैव बीन द आंसर इन दिस केस. अगला क्वेश्चन जी, ये क्वेश्चन बिल्कुल पूरा नहीं है. कंसिडर द फॉलोइंग वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वीवी गिरी, बीडी जाति. ये आगे बढ़े. एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, ऑफ स्टेट इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट एंड इज अपॉन द रिकमेंडेशन ऑफ द गवर्नर. बिल्कुल नहीं दोस्त, अपॉइंट गवर्नर करेगा एडवोकेट जनरल को, और सेंटर पे होता है अटॉर्नी जनरल. सेम ऐसी ही पोजीशन, जो कि हाईएस्ट लीगल ऑफिसर ऑफ द कंट्री होता है, ये हाईएस्ट लीगल ऑफिसर ऑफ द स्टेट होता है, लेकिन इनको अपॉइंट कौन करेगा? गवर्नर. याद रखें, रादर इनका टेन्योर जो अटॉर्नी जनरल है उसका टेन्योर लिखा नहीं हुआ, अंडर द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है, तो वो भी चीज़ हम डिस्कस करेंगे आगे. सो सेकेंड पॉइंट, एज प्रोवाइडेड इन द सिविल प्रोसीजर कोड द हाई कोर्ट्स हैव ओरिजिनल एपिलेट एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन एट स्टेट लेवल. बिल्कुल ठीक है दोस्त, सेकेंड स्टेटमेंट इज राइट, फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग. सो ओनली टू शुड हैव बीन द आंसर इन दिस क्वेश्चन.
Let's see the another question. Which one of the following statement is not correct? The president upon pardon cannot pardon a person sentenced by court martial. कोर्ट मार्शल वाले को पार्डन तो कर सकता दोस्त. अगला, द सुप्रीम कमांड ऑफ डिफेंस फोर्स ऑफ द यूनियन वेस्ट इन द प्रिजन बट इट हैज टू बी रेगुलेटेड बाय लॉ. ठीक. अ पर्सन अवॉर्डेड रिग्रेस इंप्रिजनमेंट कैन नॉट बी कंपेल्ड टू डू हार्ड वर्क एज दे अमाउंट टू वायलेशन ऑफ आर्टिकल 23. अ पर्सन अवॉर्डेड रिग्रेस पनिशमेंट जिसको मिली है तो वो कंपेल्ड टू डू हार्ड वर्क ऐसा कुछ नहीं है. वो तो ट्रैफिकिंग वाला आर्टिकल 23, सो ये भी गलत है वैसे. आर्म्ड फोर्सेज टू बी एक्सक्लूड्स द पावर्स ऑफ द हाई कोर्ट. बिल्कुल ठीक है दोस्त. तो आंसर इसका क्या होना चाहिए? एक तो कैन नॉट पार्डन अ पर्सन सेंटेंस बाय कोर्ट मार्शल, और दूसरा अ पर्सन अवॉर्डेड रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट कैन नॉट बी कंपेल्ड टू डू हार्ड वर्क एज इट अमाउंट्स टू वायलेशन ऑफ ट्रैफिकिंग और दिस थिंग. सो द आंसर हेयर शुड हैव बीन द ए ऑप्शन, बिकॉज सेंटेंस जो होता कोर्ट मार्शल भी अगर देता तो राष्ट्रपति उसको बरी कर सकता. नेक्स्ट आइए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आर नॉट करेक्ट. प्रेजिडेंट टेंडर्स हिज रेजिग्नेशन टू चीफ जस्टिस. बिल्कुल ठीक है. राष्ट्रपति रेजिग्नेशन तो चीफ जस्टिस को नहीं देता दोस्त, उपराष्ट्रपति को देता है. जो चीफ जस्टिस है अपॉइंट राष्ट्रपति को करता है, ये तो ठीक है, लेकिन ये रेजिग्नेशन की बात करें तो वाइस प्रेसिडेंट को देगा, और वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट को देगा. सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, द वाइस प्रेसिडेंट टेंडर्स हिज रेजिग्नेशन टू द प्रेसिडेंट. द कैग इज रिमूव फ्रॉम हिज ऑफिस लाइक अ मैनर ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. बिल्कुल गलत है दोस्त. कैग इज रिमूव एज अ फ्रॉम द ऑफिस एज अ सुप्रीम कोर्ट जज. तो सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग, थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग. जज ऑफ रिजाइन इज ऑफ ड्यूरिंग इज अटेंडेड टू दिस चीफ जस्टिस. ये भी गलत है मेरे भाई. तो इनमें पूछा गया नॉट करेक्ट पूछा दोस्त. पहला गलत है, फिर दूसरा ठीक है. तो दूसरे वाले तो गए. 1, 3 and 4 शुड हैव बीन द आंसर. डी ऑप्शन बिल्कुल सही है. एक रेजिग्नेशन टॉपिक लेके इन्होंने उठाया क्वेश्चन. बहुत ही सिंपल है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को रेजिग्नेशन देता. लेकिन बाकी जितने भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया विल गिव द रेजिग्नेशन टू द प्रेसिडेंट, और द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट विल बी गिविंग द रेजिग्नेशन टू द प्रेसिडेंट. रिमेंबर दिस थिंग. सो आंसर शुड हैव बीन डी. अंडर विच वन ऑफ द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स दैट प्रेसिडेंट शैल नॉट बी आंसरेबल टू एनी कोर्ट इन एक्सरसाइज ऑफ पावर्स. और इसका आंसर है आर्टिकल 363. ये अभी अभी CDS में क्वेश्चन आया था. प्रेसिडेंट शैल नॉट बी आंसरेबल इन एनी कोर्ट बिकॉज ही इज इम्यून फ्रॉम दैट थिंग. Is not related to the powers of governor. Diplomatic and military powers, power to appoint advocate general, summoning the state legislature, grant pardons, reprieve. बिल्कुल दी ठीक है दोस्त. पहली पावर राष्ट्रपति के पास, ना तो वो सुप्रीम कमांडर ऑफ फोर्सेज है गवर्नर. दूसरी बात, डिप्लोमेटिक पावर तो होती है बाहर के दूत आवास भेजने, लाइक एम्बेसडर्स वी आर सेंडिंग फ्रॉम इंडिया टू द अदर कंट्री. तो वो भी हमारे गवर्नर के पास नहीं, प्रेजिडेंट के पास होते. तो एक तरह का कंपैरिजन है प्रेसिडेंट और गवर्नर के बीच में. ये चीज़ें गवर्नर के पास नहीं हो सकती. तो आंसर कौन सा होना चाहिए था? ए. नेक्स्ट आ जाइए, रिलेटिंग टू द ड्यूटीज ऑफ द गवर्नर. ड्यूटीज ऑफ द गवर्नर आर अ कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ द स्टेट डू नॉट बिकम द सब्जेक्ट मैटर ऑफ क्वेश्चन और डिबेट इन द पार्लियामेंट. बिल्कुल ठीक. नेक्स्ट, वेदर द गवर्नर टेक्स अ डिसीजन इंडिपेंडेंटली ऑफ दिस काउंसिल वेदर और वेर ही एक्ट्स एज अ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द स्टेट अंडर प्रेसिडेंट्स रूल हिज एक्शंस आर सब्जेक्ट टू स्क्रूटनी बाय द पार्लियामेंट. So, second statement is right. As a head, do not become the subject matter of question or debate in the parliament. ये भी ठीक है दोस्त. तो दोस्त, जो पहला statement, duties of a governor as a constitutional head of the state do not become the subject matter of questions. बिल्कुल पहला. दूसरा, where the governor takes a decision independently of his council of ministers, he acts as a chief executive. So his actions are to be scrutiny by the parliament. So second statement is wrong. So only one should have been the answer in this question, right? Let's see the another question. Ordinance making of power of is not correct. It is not a discretionary power. Bilkul, the governor may withdraw the ordinance anytime. The ordinance can be exercised when the legislature is not in session. द एड इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर डिक्लेयरिंग द ऑर्डिनेंस. बिल्कुल मेरे भाई, ये गलत है. तो ये तो डिस्क्रिशनरी हो गया. इट इज़ रिक्वायर्ड. सो दैट वॉज ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर ऑफ द गवर्नर विच दे हैव आस्क्ड. रादर प्रेजिडेंट पे कम हमने ज़्यादा गवर्नर पे इन क्वेश्चन में देखा. सो आई होप यू पीपल गॉट द कॉन्सेप्ट हाउ वी नीड टू अंडरस्टैंड द प्रेजिडेंट वाइस प्रेजिडेंट एंड गवर्नर. वी विल डिस्कस फर्दर क्वेश्चन ऑफ द प्रेजिडेंट एंड वाइस प्रेजिडेंट और गवर्नर
in this next session. So thank you.